तुम्हें पता है, मैंने अब भीड़ में दौड़ना बंद कर दिया। जिस तरफ सब जाते हैं वहां से अपना रास्ता ही बदल लिया। अब मुझे पता है कि मुझे जिंदगी से क्या चाहिए, इसलिए मैंने लोगों की जिंदगी में झांकना ही छोड़ दिया। अब मैं खुश रहता हूं, खुद में मगन रहता हूं, किसी से कुछ नहीं कहता।